हजार रुपए का किसी को दिया और वहां पर कच्चा घर बांध के लिया आज जो दूसरा भाई है जिसने गैर कानूनी तौर के ऊपर सरकारी जमीन के ऊपर घर बनाया वो 360 फीट के आलीशान ऑनरशिप अपार्टमेंट में रहने को गया और मेरा पुलिस का भाई जिसने ईमानदारी से काम करने की कोशिश की वो आज भी सारे चार हजार अपने मेरे बच्चों का भविष्य क्या होगा ये क्वेश्चन मार्क लेकर बैठा है कोई सवाल पूछे किसी से कि जो सारी जिंदगी मुंबई में रहता है पुलिस का कॉस्ट है तो उसके बाद में मुंबई के अंदर वो अपना पक्का घर ऑनरशिप का ले सके वर्ली में ले सके परेल में ले सके वहां तो छोड़ो मुला भी छोड़ो क्या नाला सुपर और बसें दो में भी घर लेने की पग सरकार देती है क्या तो फिर वो कहा जाएगा इसके सामने मैं आपको एक उदाहरण देना चाहता हूं हमारे पास में राष्ट्र है गुजरात राज्य है गुजरात राज्य के मुख्यमंत्री ने सारे सरकारी अधिकारी के ऊपर परमानेंट घर अलॉट करने का प्रोसेस उन्होंने शुरू किया है जब वो रिटायर रिटायर होएगा, होने के बाद उसको किसी भीख नहीं मांगनी पड़ेगी रिटायर होने के पहले पांच साल दस साल पहले उसको अपने घर वालों के ताने नहीं सुनने पड़ेंगे कि तुमने क्या किया जिंदगी भर सुबह छह बजे उठ के चले जाते थे दो बजे रात को वापस आते थे किसके लिए क्या पर पहले आज आप आपने हमारा कार्यक्रम अटेंड करके जाना यदि मैं आज ये ले होता यहां पर नहीं आया होता तो मुझे विश्वास नहीं होता कि इतनी बड़ी संख्या में पुलिस पत्नियां कभी एकत्रित हो सकती है यहां से पुलिस कमिश्नर साहब का बहुत नजदीक है मैं पुलिस कमिश्नर साहब को आपके माध्यम से आह्वान करना चाहता हूं यदि आवाज उन पर जाती है तो उनको सुनना चाहिए और जो पुलिस कांस्टेबल यहां पर पुलिस ऑफिसर यहां पर बैठकर सुन रहे हैं उनको भी इस बात का सुनना चाहिए कि पुलिस पत्नियों को आपने पहली बार यहां पर इतनी बड़ी संख्या में जो इकट्ठे हुए हैं उनको आकर यदि आपने उनकी बात नहीं सुनी तो आज जो चिंगारी दिख रही है सुनील गांधी जी वो कभी आग बनकर फूटेगी और सारी मुंबई उसके अंदर जल उठेगी मुंबई को पुलिस बचाकर चलती थी पुलिस के रहने वालों को घर नहीं मिलेगा घर की शाश्वती नहीं मिलेगी तो आने वाले समय के अंदर उनके मन के अंदर कभी विचार आ गया तो फिर आपका कोई कानून उसके अंदर उनको रोक नहीं पाएगा मध्ये राहणारा जो पोलीस चाळीस पन्नास साठ वर्षापासून बिगडी त्यामध्ये नायगाव वणी शिवडी जिल्ह्यात इथे असलेल्या बिगडी चाळीमध्ये राहणारा पोलीस या विजली चाळी काही पोलीस क्वार्टरमध्ये मानलेला नव्हता आणि मग भिजनी चाळीमध्ये राहणाऱ्या पगारामधून भाडी भक्ता साधारण हे उभे वेळ कापला जातो हा पीड बिड खात्याकडे भरला जातो का तर माझ्याकडे जी माहिती आहे त्याच्यात असं आहे की एकोणीसशे एक्क्याऐंशी पासून तस आजच्या वहिनी या विषयासाठी आणि प्रत्येक विषयासाठी या सुनीलजी राणेंसोबत असतात